नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हाई कोर्ट की जो नई भर्ती निकली है, पुरानी भर्ती जिसको कैंसिल करके नई भर्ती निकाली गई है, तो उसके अंदर क्या कुछ करना है आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है, हाई कोर्ट लिखेंगे तो हाई कोर्ट की ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो scraj.nic.in यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे साइड में मैंने यहाँ पे ओपन कर दी है। ओपन करने के बाद आपको रिक्रूटमेंट के अंदर जाना है। उसके बाद आपको जो ये वाला पोर्ट जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा। ये लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल दूँगा ताकि आपको डायरेक्टली आप क्लिक करके वहाँ से PDF डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो PDF है वो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकेंगे। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखी है, तो देखिए चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो ये देखिए, ये तो पुरानी वैकेंसी है जो कि 19/3/2020 को आई थी, जिसका क्रमांक है 282, जिसको निरस्त कर दिया गया। इसके सारे एग्ज़ाम कंडक्ट हो गए थे, उसके बाद रिजल्ट भी आ गया था और टाइपिंग टेस्ट के लिए भी इन्होंने जो डेट जो थी वो डिक्लेयर कर दी थी। उसके बाद ये वापस से इसको कैंसिल कर दिया गया था। तो यहाँ पे जो नई विज्ञप्ति जो है वो यहाँ पर आ गई है 22/48 5/8/2022 को आई है। तो पूरी विज्ञप्ति के अंदर अपन देखते हैं कि क्या कुछ है। विज्ञप्ति का आवेदन करते समय जिला न्याय क्षेत्र जिलों के नाम में से किन्हीं 5 जिला न्याय क्षेत्रों का प्राथमिक अनुसार चयन करना होगा। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता यहाँ पर मस्ट बी ग्रेजुएट ऑफ एनी यूनिवर्सिटी established बाय लॉ इन इंडिया और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन फ्रॉम एनी यूनिवर्सिटी रिकॉग्नाइज्ड बाय द गवर्नमेंट फॉर द पर्पज एंड मस्ट हैव द बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, यानी कि आपको ग्रेजुएशन की डिग्री चाहिए और कंप्यूटर का नॉलेज चाहिए। शारीरिक दक्षता पूर्ण रूप से स्वस्थ होने चाहिए। राष्ट्रीयता आपकी भारत, नेपाल या भूटान की हो सकती है। उसके बाद आपकी एज जो है वो आपको 18 साल से 40 साल तक आपकी एज हो सकती है। और कुछ रिलैक्सेशन जो है वो भी नीचे पॉइंट्स में दिए गए हैं, तो उसे आप पढ़ लीजिएगा। उसके बाद नीचे की तरफ चलते हैं। यहाँ पे एग्जामिनेशन फीस यहाँ पे दे रखी है कि जनरल, अन्य पिछड़ा वर्ग, क्रिमिनल श्रेणी, अति पिछड़ा वर्ग, क्रीमी लेयर श्रेणी, अन्य राज्य के आवेदक को 500 रुपये लगेंगे। राजस्थान राज्य के अन्य पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रिमिनल श्रेणी, अति पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी, आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्ति के लिए 400 रुपये। जबकि राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के आवेदन एवं दिव्यांग जन के लिए 350 रुपये की जो है वो फीस यहाँ पर रखी गई है। तो एक नोट यहाँ पर दे रखा जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि आपको जिन आवेदकों ने पूर्व में, यानी कि जो विज्ञप्ति पहले 2020 में जो फॉर्म फिल हुए थे उस टाइम अगर आपने ऑलरेडी फॉर्म फिल कर दिए, पेमेंट आपने कंप्लीट कर दिया था, तो उनके लिए न्यायालय कनिष्ठ सहायक, राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण, जिला विधिक सेवा प्राधिकरणों, तालुका विधिक सेवा समितियों एवं स्थायी लोक अदालतों सहित में कनिष्ठ सहायक, जूनियर असिस्टेंट तथा राजस्थान राज्य न्यायिक अकादमी व राजस्थान के अन्य जिलों में रिपीट ग्रेड द्वितीय क्लर्क ग्रेड सेकंड के रिक्त पदों पर भर्ती 2020 है तो जारी विज्ञप्ति संख्या 282/19/3/20 जो कि मैंने आपको पहले ही बताई, ये वाली विज्ञप्ति जो है उसके क्रम में आवेदन किया था, वो निर्धारित परीक्षा शुल्क जमा करवाया था। ऐसे आवेदक हेतु कोई परीक्षा शुल्क दे नहीं है, यानी कि अगर आपने ऑलरेडी पेमेंट कर चुके हैं आप तो देने की जरूरत नहीं, परंतु उन्हें ऑनलाइन आवेदन जो है वो पुनः करना होगा, यानी कि ऑनलाइन वापस से फॉर्म जो है वो फिल करना होगा और फिल करने के बाद आपको पेमेंट जो है वो नहीं कटेगा आपका। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट सूचना है आपके लिए। उसके बाद परीक्षा शुल्क की वापसी वगैरह के लिए कुछ नियम दे गए हैं। नियुक्ति के लिए नियत, यानी कि डिस्क्वालीफाई, अगर आपको उनको किन किन नियमों के अनुसार आपको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं, तो एक बार पूरी जो ये PDF है उसको आप कंप्लीट पढ़ लीजिए। उसके बाद आप मेन इंपॉर्टेंट बात करते हैं परीक्षा की स्कीम और पाठ्यक्रम। तो सबसे पहले यहाँ पे 2 सेक्शन होने वाले हैं। फर्स्ट सेक्शन तो आपका रिटर्न होगा, जबकि सेकंड सेक्शन जो है वो आपका टाइपिंग होगा। तो फर्स्ट सेक्शन के अंदर आपके पास 3 पेपर रहेंगे। पार्ट A के अंदर हिंदी रहेगा, पार्ट B के अंदर इंग्लिश रहेगा और पार्ट C के अंदर जनरल नॉलेज रहेगा। तो मैक्सिमम मार्क्स 300 यानी 300 का पेपर होगा। उसके अंदर मिनिमम मार्क्स SC ST PH कैंडिडेट के लिए 120, जबकि फॉर अदर एम्प्लॉइज के लिए 135 है। और ड्यूरेशन रहेगा 2 घंटे का पेपर होगा, ये लिखित पेपर होगा। इसके अंदर आपको 50 जो है वो मल्टीपल चॉइस ईच पार्ट शैल हैव 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि 50 यानी कि 150 क्वेश्चन होंगे और 1-2 घंटे का पेपर होगा। उसके अंदर हिंदी का पूरा सिलेबस दे रखा है, पूरी ग्रामर ही है यहाँ पे, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, पर्यायवाची, विपरीतार्थक, अनेकार्थक, शब्द युग्म, शब्द शुद्धि, वाक्य शुद्धि, वाच्य, वाक्यांश के एकाध प्रयोग और कहावतें और लोकोक्तियाँ यहाँ पर दी गई है। उसके बाद इंग्लिश के अंदर आपको इंग्लिश में भी ग्रामेटिकल पार्ट जो है वही रहेगा। उसके बाद अपन देखते हैं जनरल नॉलेज में कोई खास नहीं है, आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है। यहाँ पे मेंशन नहीं करा गया है कि राजस्थान या इंडिया का, तो आपको मिक्स, यानी कि जो भी करंटली चल रहे हैं इवेंट्स उनकी भी नॉलेज जो है वो नेशनल लेवल तक होनी चाहिए। उसके बाद ज्योग्राफी एंड नेचुरल रिसोर्सेज, हिस्ट्री एंड कल्चर ऑफ राजस्थान यहाँ पे दिया गया है। सेकेंड पार्ट जो होगा वो होगा टाइपिंग टेस्ट।
जिसके अंदर आपको टाइप करना होगा हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर। तो यहाँ पे उसके अंदर भी 2 पार्ट होंगे। फर्स्ट पार्ट तो होगा स्पीड टेस्ट का, दूसरा पार्ट होता है एफिशिएंसी टेस्ट का। तो स्पीड टेस्ट के अंदर हिंदी और इंग्लिश 5-5 मिनट दिए जाएंगे, 25-25 मार्क्स का पेपर होगा। इसके अंदर भी मिनिमम मार्क्स जो है वो SC/ST और PH के लिए 20 है, जबकि दूसरे कैंडिडेट के लिए 22.5 है। और एफिशिएंसी टेस्ट भी इसी तरीके से होगा, 10 मिनट का होगा, 50 मार्क्स का ये होगा। उसके बाद 20 मार्क्स इसके अंदर भी मिनिमम है SC/ST और PH के लिए, जबकि 22.5 हो वो दूसरे कैंडिडेट्स के लिए। गति दक्षता परीक्षा आयोजन की विधि, इसके अंदर आपको कुर्तदेव 10 यूज़ करेंगे जबकि हिंदी के अंदर, जबकि कैलिबरी यूज़ करेंगे इंग्लिश के अंदर। और मिनिमम स्पीड शुड बी 8000 कीप इम्प्रेशंस पर आवर ऑन कंप्यूटर। डेटा विल हैव टू बी फीड इन ड्यूल लैंग्वेज, हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर होगा, ठीक है ना। और एफिशिएंसी टेस्ट मे बी टेकन ऑन वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर। इट्स इंक्लूड फॉर्मेटिंग ऑफ टेक्स्ट, पैराग्राफ, पेज, टेबल यूजिंग द प्रॉपर मेथड एंड फॉर्मेटिंग ऑफ द लेटर। यानी कि आपको एक वर्ड प्रोसेसिंग का सॉफ्टवेयर दिया जाएगा, उसके अंदर आपको जस्ट फॉर्मेटिंग अरेंज करना है, पैराग्राफ हो गया, किस टेबल के अंदर फॉर्मेटिंग करना है इस तरह से, या लेटर फॉर्मेट इस तरह से करना होगा। उसके बाद कुछ दे रखे हैं कि किस तरह 5 गुने वैकेंसीज जो है वो लिए जाएंगे। सिक्योर मिनिमम 45 मार्क्स एंड 40% मार्क्स इन केस ऑफ SC and ST एंड पर्सन विथ बैक मार्क्ड डिसेबिलिटीज, इस तरह से दिया गया। ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है वो भी यहाँ पर दी गई है। तो आप मेनली फॉर्म जो है आपको भर देना है, 22/8/2022 से शुरू हो जाएगा और 22/9/2022 गुरुवार तक ये जो है फॉर्म भरने की तिथि रहेगी। और इसका पेमेंट जमा करने की लास्ट डेट जो है वो 23/9/2022 शुक्रवार रात्रि 11:59 तक रहेगी। तो ये सब कुछ था इसके अंदर। और उसके बाद परीक्षा का स्थान और तिथि जो है वो आपको इसी वेबसाइट जो कि मैंने बता दी है, वो जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, उस पर आप टाइम टू टाइम चेक करते रहिए ताकि आपको पता चल जाए कब जो है वो एग्ज़ाम होने वाला है। वैसे 4 या 5 महीने के अंदर या मैक्सिमम 6 महीने के अंदर तो एग्ज़ाम कंडक्ट करवा ही देंगे ये, क्योंकि एग्ज़ाम जो है वो जल्दी कंडक्ट करते हैं। और उसके बाद बहुत से नियम, रूल्स एंड रेगुलेशन जो है आपको यहाँ पर नीचे की तरफ मिल जाती है। आप यहाँ पर अपनी रिक्त पदों की संख्या एवं आरक्षण का विवरण भी यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी वैकेंसीज़ हैं और किन किन कैटेगरीज़ के अंदर कैसे इनको डिवाइड कर रखा है। तो फॉर्म फिल करने से पहले ये जितनी भी वैकेंसीज जो ये रिक्त पदों की संख्या है उसका आरक्षण के अंदर जो विवरण है वो एक बार आप पढ़ लीजिएगा, ताकि आप जो फॉर्म फिल करते समय जो आपको डिस्ट्रिक्ट वगैरह की लोकेशन जो लोकेट करेंगे, प्रायोरिटी सेट करनी है आपको, तो वो आप इजीली कर पाएंगे। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को ऐसे ही नई जानकारी के लिए। फॉर्म कैसे फिल करते हैं वो भी वीडियो आगे आने वाली है, तो ये सब कुछ आपको मिलता रहेगा यहाँ पर। सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू वेरी मच।